हेलो, वेलकम टू माय चैनल। पिछली वीडियो में आपने देखा था लच्छीवाला नेचर पार्क पार्ट 1 और आज की वीडियो में आप देखेंगे लच्छीवाला नेचर पार्क पार्ट 2। You know what? Today is going to be a very special day for you. Today you will witness the combination of nature and technology that creates this magical world. Surprising and exciting. You will never forget this experience. So, come on, let's go and enjoy your day. आप सभी का अभिनंदन। लच्छीवाला नेचर पार्क में आपका स्वागत है। क्या आपको पता है आज का दिन आपके लिए बहुत खास होने वाला है। आज आप देखेंगे कि जब प्रकृति और टेक्नोलॉजी एक साथ मिल जाती है तो कैसे जादू संसार बन जाता है।
आप सबको लच्छीवाला नेचर पार्क कैसा लगा और मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और लास्ट में जाते जाते देख लीजिए लच्छीवाला नेचर पार्क की कुछ फ़ोटोज़।